महान तैराक होते हैं अपने चिपके पैरों की वजह से। वाह! ठीक कहा। रुकने से पहले बता दिया करो, समझे? ये तो बहुत ही गहरा लगता है। हट जाओ, मैं दिखाता हूँ कि कैसे ये पूल है। क्या सबके पास वाटर विंग है? बढ़िया। अब तुम में से कौन ऐसा बहादुर है जो पहले पानी में जाना चाहेगा? डैफी जाएगा पहले। देखो, पहले बतख पानी की जांच करते हैं। बहुत ठंडा है दादी, कल तैरूंगा। हाँ? तो ठीक है, बाकी लोग तैरने का मजा ले सकते हैं। बचो इससे। उसकी हरकत मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। अंदर आ जाओ डैफी, पानी इतना ठंडा नहीं है। नहीं, पानी बहुत गर्म है आज। बतख ऐसे पानी में नहीं तैरते। कल देखेंगे, ठीक है? ओके गोल्डीलॉक्स, आज तो पानी तुम्हारे लायक है। आज मुझे सर्दी लग गई है। तुमने देखा मैंने कितने रिंग्स उठाए? सॉरी, मेरा ध्यान डैफी पर था। क्या वो आज भी नहीं तैरेगा? मुझे लगता है वो नन्हा बतख पानी से डरता है। बेचारा डैफी, वो मजे नहीं कर पा रहा है। हाँ, वो नहीं मानेगा कि उसे पानी से डर लगता है, और जब तक वो इसे नहीं मानेगा वो सीख नहीं सकेगा। हमें ही कोई तरकीब ढूंढनी होगी। मुझे एक तरकीब सूझ रही है। सो जाओ। दादी, क्या हम बत्ती चालू रख सकते हैं? यहाँ बहुत अंधेरा है और मुझे डर लग रहा है। हाँ हाँ, क्यों नहीं बग्स। आज कुछ ज्यादा ही अंधेरा है। कभी कभी मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता है। वो तुम तो एकदम डरपोक हो। हे, ज़बान संभाल कर बात करो। देखो डैफी, डरने में कोई शर्म की बात नहीं होती है, बल्कि डर को स्वीकारने में ही असली बहादुरी है। क्या सचमुच? हाँ। अब इत्मीनान से सो जाओ, क्योंकि कल सवेरे ही सबको तैरने का सबक सीखना है। पता है डैश गोभी से डरता है। समझ में नहीं आता कोई गोभी से कैसे डर सकता है।